ऐसे साउंड इफेक्ट जो हम डेली सुनते हैं और ये नहीं पता कि वो कहाँ मिलेंगे, उसका नाम क्या है, ये सब नहीं पता। तो ये वेबसाइट में आपको अनलिमिटेड साउंड देखने के लिए मिल जाएगा। दुनिया में जितने भी साउंड इफेक्ट है सब यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे और यहाँ से तुम बहुत इजी तरीके से डाउनलोड कर सकते हो। और तो और यहाँ पे आप अपना कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे आप कैटेगरी टैप करोगे यहाँ पे इतना सारा कैटेगरी आ जाएगा। जो भी कैटेगरी से रिलेटेड आपको म्यूजिक चाहिए यहाँ पे मिल जाएगा, फिर तुम इसको डाउनलोड कर लेना। वेबसाइट का नाम जानने से पहले आप मुझे फॉलो कर लो ताकि आपके पास कोई भी रेटिंग मिस ना हो जाए। इस वेबसाइट का नाम है माई इंस्टेंट। बाकी और कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करना। चलो शेयर कर दो अपने दोस्तों के पास जिसको ये नहीं पता, और शेयर करना नहीं इस वीडियो को ताकि आपकी फिर से कहीं गायब ना हो जाए।